गर्मियों में एसी यानी एयर कंडीशनर हमें ठंडक देता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये असल में ठंडी हवा बनाता नहीं है। एसी कमरे की गर्म हवा को अंदर खींचता है और उसमें मौजूद गर्मी को एक खास गैस, जिसे रेफ्रिजरेंट कहते हैं, के जरिए सोख लेता है। फिर ये गैस कंप्रेसर में दबाई जाती है, जिससे उसका तापमान और दबाव दोनों बढ़ते हैं। इसके बाद ये गैस कंडेंसर से गुजरती है, जहां ये ठंडी होकर फिर से लिक्विड बन जाती है। इस प्रक्रिया में गर्मी बाहर निकाल दी जाती है। फिर ये लिक्विड एक्सपेंशन वाल्व से होते हुए इवेपोरेटर तक जाता है, जहां ये दोबारा गैस बनकर कमरे की गर्मी सोखता है। इस तरह एसी बार बार गर्मी बाहर निकालता है और कमरे में ठंडक बनाए रखता है। तो अगली बार जब एसी ऑन करें तो याद रखिए, वो ठंडी हवा नहीं बना रहा, बल्कि गर्मी को बाहर भेज रहा है।